सो हाय फ्रेंड्स, महावीर मोबाइल में आप सभी का स्वागत है। आज जो हमारे पास फ़ोन है Mi Note 8 Pro, इसमें आज जो प्रॉब्लम है चार्जिंग का प्रॉब्लम। इसमें आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे इसका चार्जिंग फॉल्ट मेरे पास आया था और ये इसका ओरिजिनल जो बोर्ड है ये है ओरिजिनल वाला। तो मैंने इसका कनेक्टर 3-4 बार चेंज कर लिया। 5 वोल्ट आपको मिल रहा था, यहाँ तक भी 5 वोल्ट आ रहा था, ठीक है। लेकिन इस कंडीशन में फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा था। तो मैं भी आपको सोल्यूशन बताता हूँ। तो मैं नया बोर्ड भी डाला हुआ हूँ, ये देख सकते हैं नया बोर्ड है, बिल्कुल फ्रेश। ये नया बोर्ड डाला हुआ है, फिर भी ये चार्जिंग नहीं ले रहा था। और आपको प्रॉपर इस कनेक्टर के यहाँ तक 5 वोल्ट आ रहा था। लेकिन तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि देखिए, आपको यहाँ तक चेक करना है कि यहाँ पर 5 वोल्ट आ रहा है या नहीं। अगर यहाँ तक 5 वोल्ट आ रहा है तो आपको यहाँ से एक जंपर लेना है और इस कनेक्टर के यहाँ पे देखिए मैंने जंपर मारा हुआ है, ठीक है। ये जो डॉट है, ठीक है, 2 टिप से इसका बाजू में कनेक्टर के पास में ही यहाँ से यहाँ तक आपको जंपर मारना है और चार्जिंग का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो अभी हम आपको चार्जिंग लगा के दिखाते हैं। इस कनेक्शन में देखिए, अब यहाँ पे एम्पेयर लिया है 5.2। अभी जब चार्ज दिखाएगा देखिए यहाँ पे एम्पेयर बढ़ने लगेगा, ठीक है। और मेरे यहाँ पे देखिए अभी बैटरी कनेक्टर में जैसे लगाऊंगा, देखिए बैटरी कनेक्टर लगा दिया मैंने, ठीक है। और अभी हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए चार्ज शो कर दिया है और यहाँ पे देखिए 1.1 एम्पेयर ले लिया है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।